नमस्कार दोस्तों। कार्टून साउंड इफेक्ट और व्हीकल साउंड इफेक्ट, फनी साउंड इफेक्ट जैसे वाव हो गया और भी बहुत अच्छे अच्छे साउंड इफेक्ट अगर फ्री में आप उसका यूज करना चाहते हैं, आपको डाउनलोड भी नहीं करना पड़ेगा, आप उनका फ्री में यूज कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो बहुत ज़्यादा खास है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जानते हैं कि मैं इस चैनल पे इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूं, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मोबाइल की स्क्रीन की तरफ चलते हैं, आपको बताते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं फ्री में साउंड इफेक्ट, वो भी बिना डाउनलोड किए। तो कैसे आपको क्या करना है जिससे वो साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे फ्री में। तो करना क्या है, आपको ओपन कर लेना है वीएन ऐप को। तो मैं जैसे कि वीएन ऐप को ओपन कर लेता हूं और मैंने वीएन ऐप को ओपन किया और आपको यहां से जैसे कोई भी आपको कोई भी प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं कोई भी प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर लेता हूं, आपको भी कोई भी प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैंने कोई एक प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर लेता हूं, जैसे मैंने इस प्रोजेक्ट को सिलेक्ट किया और ओके किया, तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब आपको म्यूजिक का एक ऑप्शन मिलेगा सबसे ऊपर, ये लेयर में दिख रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है और अब आपके सामने तीन ऑप्शन खुल जाएंगे, म्यूजिक और इफेक्ट और रिकॉर्ड। तो आपको इफेक्ट की बात हुई थी, इसलिए मैं आपको म्यूजिक इफेक्ट दे रहा हूँ, वो भी फ्री में। तो इफेक्ट पे क्लिक करना है। तो अब आप यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी के साउंड इफेक्ट आप बहुत ही आसानी के साथ यूज कर सकते हैं और इन्हें डाउनलोड भी नहीं करना। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखा देता हूँ, व्हीकल यानी कि ये गाड़ियों की आवाज होगी इसमें। ये देखिए, ये कार की आवाज हो गई और ये जब बिजली चमकती है उसकी आवाज। बारिश हो रही है, बिजली चमक रही है और ये मशीनों की आवाज देखिए, ये कीवर्ड की आवाज है। ये देखिए, आप फास्ट स्विच कार्टून में देख सकते हैं। इस प्रकार की आवाज आप बहुत ही आसानी के साथ इसका यूज कर सकते हैं। रिंगिंग में देख लीजिए, ये स्कूल घंटी है। जिस भी आपको साउंड को यूज करना है, जिस भी साउंड इफेक्ट का यूज करना है, उस पे आपको क्लिक कर देना है, यूज पे क्लिक कर देना है, स्टार पे क्लिक करके इसे सेव कर लेना है। तो बार बार यहाँ नहीं आना पड़ेगा और आपका सेव हो जाएगा, तो आप हर बार इसका आसानी के साथ यूज कर सकते हैं। इस प्रकार के जो साउंड इफेक्ट हैं बहुत ही आसानी के साथ यूज कर सकते हैं और मैं अब आशा करता हूं कि इस प्रकार का साउंड इफेक्ट अब आपको कहीं से भी डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं रह जाएगी। देखा दोस्तों, मैंने आपको बताया कि कैसे आप कार्टून साउंड इफेक्ट और फनी साउंड इफेक्ट, बहुत ही अच्छे अच्छे साउंड इफेक्ट आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड भी नहीं करना है और आप उनका फ्री में यूज कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।